एलेक्स एल कफ सिरप मैंगो शुगर फ्री, इसमें लीवोक्लोपैरासिटिन 20 mg पर 5 ml की मात्रा में होता है। ये एंटी टिश्यूविक ड्रग है, इसे ड्राई कफ के ट्रीटमेंट में प्रयोग करते हैं। लीवोक्लोपैरासिटिन कफ सप्रेस्ड है, ये ब्रेन में कफ सेंटर की एक्टिविटी को कम करता है और कफ में रिलीफ करता है। इसे डॉक्टर के बताए अनुसार डोज में और ड्यूरेशन तक ले। इसे लेने से पहले बॉटल को अच्छे से सेक कर ले। इसे खाने के बाद या खाने से पहले कभी भी ले सकते हैं, लेकिन इसे एक फिक्स टाइम पर ही ले। थैंक यू।